Good morning, students. Today I am going to start with the second part of the chapter Indian Politics, Trends and Development. Earlier, the name of the chapter was in the last session, it was Recent Development in Indian Politics. Now, the name has been changed and certain content has also been changed. In the first part of the video, we have done for the first time the era of coalition started at the central level under the National Front government. And this government fell in 1990, and afterwards fresh elections were held, and the government which was chosen, that was under the leadership of P.V. Narasimha Rao, he became the Prime Minister of the nation, and he completed its full term. And at that time, the next after that, in 1996, general elections were held, and there was a dramatic situation under this elections of 1996 that no party achieved absolute majority in the Lok Sabha, and BJP it emerged as the single largest party. BJP ke paas 161 seats thi out of 543, jabki magical number jo hai wo 273 seats ka hai agar kisi ko majority mein aana ho to. But BJP got very less as compared to the majority, therefore, but it emerged as the single largest party, so that was understood that president invited BJP to form the government. For the first time, Atal Bihari Vajpayee, leader of Bharatiya Janata Party, he took the oath as the prime minister of the nation, and after becoming the prime minister, it was his try, he tried to align the other parties to get majority. क्योंकि मेजॉरिटी में तो वो थे नहीं, 161 सीट्स थी सारी लोकसभा में, तो उन्होंने बाकी पार्टीज को अपने साथ ज्वाइन करने की पूरी कोशिश कर दी. लेकिन एट दैट मोमेंट नो अदर पार्टी वाज रेडी टू अलाइन विद बीजेपी, सो दैट इज व्हाई फॉर द रीजन बिहाइंड दैट वाज दैट बीजेपी वाज क्योंकि बाकी सभी पार्टीज ने बीजेपी को सपोर्ट इस कारण भी नहीं किया क्योंकि बीजेपी धीरे धीरे अपनी पॉपुलैरिटी का जो ग्राफ था वो बढ़ा रही थी, एंड इट वाज सपोर्टिंग द अयोध्या इशू. बीजेपी वाज एट दैट टाइम इट्स प्रेसिडेंट अटल बिहारी सॉरी एल के अडवाणी, ही टुक आउट रथ यात्रा आल्सो फ्रॉम सोमनाथ टू अयोध्या. सो जैसे बीजेपी का धीरे धीरे पॉपुलैरिटी लेवल बढ़ता जा रहा था, उनका वोट शेयर भी बढ़ता जा रहा था, तो बाकी पार्टीज वरिड थी कि अगर ऐसा ही चलता रहा देन द सिचुएशन विल बी ट्रबलसम. एंड मोर ओवर बीजेपी इज इट वाज बिलीव्ड दैट बीजेपी वाज गिविंग राइज टू द कम्युनल पॉलिटिक्स नॉट अ सेकुलर पार्टी. सो इस कारण भी बाकी सभी पार्टीज ने बीजेपी को गवर्नमेंट को सपोर्ट नहीं दिया. एंड After a rule of after as a PM for 13 days, Atal Bihari Vajpayee's government it fell because it failed to prove majority in the Lok Sabha. So उसके बाद आते हैं United Front की government, जितनी भी opposition parties थी, they came together, they had a meeting, and at that time they told that Congress to form the government, but Congress denied at that time that I am not in, Congress party is not in majority, because at that time only 140 seats were there with Congress. तो सभी parties का मानना था कि अगर BJP government नहीं बना सकी तो Congress ही बना ले, but Congress party ने deny कर दिया, मना कर दिया कि मेरे पास majority नहीं है तो मैं government नहीं बनाऊंगा. At that time second for the second time alignment emerged. It United Front came into birth, and it was an aligned. और इसमें ये same to same वैसा ही aligned group था, aligned coalition government थी, जैसे कि National Front की government VP Singh की leadership में 1989 में बनाई गई थी. इसका big portion था जनता दल, जो जनता दल that was also a constituent of National Front government in 1989. The other parties were CPI, Communist Party of India, तेलुगु देशम पार्टी चंद्रबाबू नायडू की, तमिल मनीला कांग्रेस, द्रविड़ मुनेत्र कनगम डीएमके जो करुणानिधि की पार्टीज थी, ऐसे छोटी छोटी बहुत सारी रीजनल पार्टीज ने
अपना सपोर्ट देकर इकट्ठे होकर 13 पार्टीज दे गेट टुगेदर एंड दे फॉर्म्ड वन अलाइनमेंट दैट वाज यूनाइटेड फ्रंट। और इस अलाइनमेंट को कांग्रेस ने और सीपीआई ने आउटसाइड सपोर्ट दिया, बाहर से समर्थन दिया कि हम गवर्नमेंट का पार्ट नहीं बनेंगे लेकिन वी विल सपोर्ट द गवर्नमेंट फ्रॉम आउटसाइड। सो एट दैट टाइम द क्वेश्चन अराइजेस दैट हु विल बी द पीएम ऑफ द नेशन। बीपी सिंह वाज टोल्ड ही रिफ्यूज्ड एंड ऑन द अदर हैंड ज्योति बासु हु वाज द चीफ मिनिस्टर एट दैट टाइम ऑफ वेस्ट बंगाल ही आल्सो रिफ्यूज्ड टू बी द प्राइम मिनिस्टर। At that time, this man came in the forefront, H.D. Devegowda. He was the Karnataka CM at that time and he became the Prime Minister. So after some time, there was some misunderstanding. जब इन्हें Prime Minister बना ही दिया गया तो United Front की government 13 political parties मिलाकर Prime Minister बन जाते हैं H.D. Devegowda। तो उस समय थोड़े समय बाद ही एचडी देवेगौड़ा की सरकार का कांग्रेस के साथ मनमुटाव हो जाता है और कांग्रेस पार्टी ब्लेम लगाती है दैट वी आर द सपोर्टिंग पार्टी, वी हैव 140 सीट्स एंड मेजॉरिटी एंड वी आर सपोर्टिंग द गवर्नमेंट फ्रॉम आउटसाइड एंड द पीएम इज नॉट कोरिस्पोंडिंग टू अस इन ए प्रॉपर मैनर। इनको कई मामलों की जानकारी कांग्रेस गवर्नमेंट को नहीं दी जा रही, तो इस तरह कांग्रेस अपना सपोर्ट एचडी देवेगौड़ा की गवर्नमेंट से वापस ले लेती है और एचडी देवेगौड़ा की गवर्नमेंट ही लॉस्ट हिज वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इन लोकसभा। तो इस तरह पीएम की सीट से हट जाते हैं एचडी देवेगौड़ा। उनके बाद फोरफ्रंट में आते हैं आईके गुजराल और यूनाइटेड फ्रंट की ही गवर्नमेंट के दूसरे लीडर आईके गुजराल को सपोर्ट देकर कांग्रेस पार्टी दोबारा से पीएम बना देती है। और इसमें आईके गुजराल हु वाज एन आईएएस ऑफिसर आल्सो ही होल्डेड मेनी पोर्टफोलियोस एंड ही वाज अ फॉरेन मिनिस्टर इन द नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट आल्सो ही केम इनटू द स्टेज एंड ही बिकेम द लीडर प्राइम मिनिस्टर ऑफ द नेशन as support prime minister of united front and this government also fell in 1998 when congress withdrew its support। to united front aur national front dono hi ek jaise hi coalition the lekin in dono ka hal ek jaisa hi hua, jis tarah thode samay baad national front gir jati hai aur usi tarah united front ki government bhi ज़्यादा समय नहीं निकाल पाती। करीब बहुत थोड़े समय के बाद ही ये दोनों गवर्नमेंट कोलिशन गवर्नमेंट गिर जाती हैं। तो वी विल स्टडी अबाउट व्हाट वर द मेन फीचर्स ऑफ कोलिशन एरा इन इंडिया। द फर्स्ट इज डिक्लाइन ऑफ द कांग्रेस। जैसे कांग्रेस पहले चुनावों में आप देखते हैं 1960s-70s तक उसमें 2/3 मेजॉरिटी तक कांग्रेस पार्टी लेकर चली जाती थी, उस एरा का एंड मार्क हो जाता है। कांग्रेस सिस्टम जिसे हम कहते हैं 2/3 मेजॉरिटी के साथ पोल स्वीप करती थी कांग्रेस पार्टी, उस एरा का एंड हो जाता है। और उसके बाद 1989 के बाद कांग्रेस कभी भी फुल फ्लेज्ड मेजॉरिटी के साथ नहीं सामने आती। अलायंस सिस्टम इमर्ज होता है। अलायंस सिस्टम वो सिस्टम है जब किसी भी पार्टी को मेजॉरिटी नहीं मिलती तो बहुत सारी स्मॉल रीजनल पार्टीज दे कम टुगेदर टू फॉर्म द अलायंसेस जस्ट लाइक नेशनल फ्रंट एंड यूनाइटेड फ्रंट। बट आजकल लीडर्स बहुत चलाक हो गए हैं, पोस्ट पोल अलायंसेस करने के बजाय प्री पोल अलायंसेस ही हो जाते हैं। दे आर मेड नाउ दैट चुनावों से पहले ही अलायंसेस हो जाते हैं कि कौन कौन सी पार्टी किस किस के साथ ग्रुपिंग कर रही है और इसी बेस पर वो चुनाव लड़ते हैं। एंड आइडियोलॉजीज वर केप्ट असाइड। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रॉम पेपर्स पॉइंट ऑफ व्यू। वी सी दैट देयर इज पॉलिटिक्स हैव बिकम मोर प्रैग्मेटिक मोर प्रैक्टिकल। तो जैसे कि नेशनल फ्रंट की गवर्नमेंट बीपी सिंह की गवर्नमेंट थी
उनको दो ऑपोजिट आइडियोलॉजीज की पार्टीज ने सपोर्ट किया फ्रॉम आउटसाइड. बीजेपी जो एक राइटिस्ट पार्टी है, सीपीआई जो एक लेफ्टिस्ट पार्टी है, दे सपोर्टेड नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट एंड दीज वर देयर आइडियोलॉजीज वर टोटली ऑपोजिट टू वन अनादर. इन द सेम वे इन 1996 कांग्रेस इट सपोर्टेड यूनाइटेड फ्रंट गवर्नमेंट जस्ट टू मेक बीजेपी आउट ऑफ द पावर. जिस तरह नेशनल फ्रंट की वीपी सिंह की गवर्नमेंट को बीजेपी और सीपीआई ने इस कारण सपोर्ट किया कि कांग्रेस को पावर में न आने दिया जाए, तो उस समय उन्होंने आइडियोलॉजीज का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा. आइडियोलॉजी वॉज कैप्ट एट द सेकेंडरी लेवल. इन द सेम वे 1996 में कांग्रेस ने यूनाइटेड फ्रंट की गवर्नमेंट को इसलिए सपोर्ट किया ताकि बीजेपी को पावर से बाहर रखा जा सके. तो आइडियोलॉजी को दरकिनार करते हुए ऐसी पॉलिटिक्स सामने आई हैं जिसमें पॉलिटिकल लीडर्स बहुत ज़्यादा प्रैग्मेटिक और प्रैक्टिकल हो जाते हैं और एथिक्स का कोई भी ध्यान नहीं रखते. वो जिन आइडियोलॉजीज के बेस पर चुनाव लड़कर आते हैं, लोगों के साथ प्रॉमिसेस करते हैं, फॉल्स प्रॉमिसेस करते हैं, वही आइडियोलॉजीज को ध्यान में नहीं रखकर सिर्फ ये ध्यान रखा जाता है कि हमें पावर में किस तरह रहना है और किसको पावर से बाहर रखना है. एट दैट टाइम द वन ऑफ द मेजर फीचर ऑफ कोलिशन एरा वाज द राइज ऑफ रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज. जैसे जैसे कोलिशन एरा बढ़ता है उसमें रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज का रोल भी बहुत ज़्यादा ध्यान में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है. जैसे कि यूनाइटेड फ्रंट गवर्नर के जो कन्वीनर थे वो चंद्रबाबू नायडू थे, तेलुगु देशम पार्टी के, और HD देवेगौड़ा ही वॉज अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ द नेशन फ्रॉम अ नॉन हिंदू स्टेट. और कई बार हमने देखा है कि रीजनल पार्टीज के सपोर्ट के बिना सपोर्ट विड्रॉ करने पर भी नेशनल गवर्नमेंट्स गिर जाती हैं. तो रीजनल पार्टीज की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कोलिशन एरा में. फ्रीक्वेंट इलेक्शंस हम देखते हैं, कंट्री ने करीब 9 गवर्नमेंट्स और मिड टर्म इलेक्शंस 3 बार देखे. जस्ट जो कि मिड टर्म इलेक्शंस आप देखें 91, 98 और 99 में, तो इसका सारा का सारा जो भार है वो आम जनता पर पड़ता है और कई सारे न्यू इश्यूज भी कोलिशन एरा में हमारे सामने आते हैं. द फर्स्ट इशू वॉज द इशू ऑफ द रिजर्वेशन ऑफ अदर बैकवर्ड कम्युनिटीज. 1977 की जनता दल की गवर्नमेंट के टाइम में जो मंडल कमीशन अपॉइंट किया गया था, जब तक वो अपनी रिकमेंडेशन देता जनता दल की गवर्नमेंट गिर जाती है. तो 1989 में जब नेशनल फ्रंट की गवर्नमेंट आती है तो जब वो सभी रिकमेंडेशंस को इम्प्लीमेंट करने की बात करती है तो फिर बहुत सारे स्थानों पर इनके अगेंस्ट प्रोटेस्ट भी शुरू हो जाता है. सो बैकवर्ड कम्युनिटी के रिजर्वेशन पर भी काफ़ी सारे इश्यूज खड़े हुए हैं क्योंकि लोग चाहते हैं कि रिजर्वेशन, कुछ लोग रिजर्वेशन को सपोर्ट करते हैं और कुछ उनके अगेंस्ट में खड़े होते हैं. एंड दिस हैज आल्सो लेड टू मेनी ऑफ द क्राइसिस इन द नेशन. एंड वन ऑफ द डिस्प्यूटेड इशू ऑफ अयोध्या डिस्प्यूट में इसने भी बीजेपी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया है. एक्चुअली फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने फरवरी 1986 में बाबरी मस्जिद को अनलॉक करने की बात कही थी ताकि हिंदूज वहां पर जाकर प्रेयर अपनी कर सकें. ये एक डिस्प्यूटेड एरिया है, बहुत डिस्प्यूटेड एरिया है, काफ़ी ज़्यादा पुराने समय थे. बाबरी मस्जिद 16 सेंचुरी की एक मॉस्क है अयोध्या में, जो कि मीर बाकी के द्वारा बनाई गई, जो कि मुगल एम्परर बाबर के जनरल थे. तो कुछ हिंदू ये बिलीव करते हैं कि ये जो बाबरी मस्जिद बनाई गई है, इट हैज़ बीन बिल्ट आफ्टर डिमोलिशिंग अ टेम्पल फॉर लॉर्ड रामा विच इज़ बिलीव टू बी हिज बर्थ प्लेस. राम जन्मभूमि माना गया जो स्थान था वहाँ पर ही उसको डिमोलिश कर एक टेम्पल को डिमोलिश कर यहाँ पर बाबरी मस्जिद बनाई गई है.
तो इस तरह से ये जो डिस्प्यूट है कोर्ट केस का फॉर्म ले लेता है और काफी डेकेड्स तक चलता है। 1940s में इस मॉस को लॉकअप कर दिया जाता है और कोर्ट में मामला भेज दिया जाता है। तो जैसे ही बाबरी मस्जिद के ओपन लॉक्स ओपन किए जाते हैं, द मोबिलाइजेशन बिगैन ऑन बोथ द साइड्स। मुस्लिम्स और हिंदू ऑर्गेनाइजेशन दोनों ही अपनी कम्युनिटीज को मोबिलाइज करने का कोशिश करते हैं और यही एक लोकल डिस्प्यूट नेशनल क्वेश्चन बन जाता है और एंड इट आल्सो लेड टू कम्युनल टेंशन। बीजेपी इस इशू को अपना इलेक्टोरल और पॉलिटिकल प्लैंक बनाती है, जबकि आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद मोबिलाइजेशन प्रोग्राम्स लॉन्च करते हैं। इसी के अंतर्गत एल के आडवाणी जो कि प्रेसिडेंट थे बीजेपी के, वो एक रथ यात्रा सोमनाथ से अयोध्या तक निकालते हैं और 1992 में कुछ ऑर्गेनाइजेशन सपोर्ट करके कार सेवक्स के थ्रू वॉलंटरी सर्विस जो है दे सपोर्ट वॉलंटरी सर्विसेज के थ्रू, उस समय कंडीशन बहुत ज़्यादा टेंस हो जाती है जब सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दे देते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट इस डिस्प्यूटेड साइट का ज़्यादा ध्यान रखे, जबकि बहुत सारे लोग इकट्ठे होकर 6 दिसंबर 1992 को इस मॉस्क को तोड़ देते हैं, डमोलिश कर देते हैं। तो इस तरह क्लैशेस, इस डमोलिशन के कारण सारे देश में बहुत ज़्यादा क्लैशेस हो जाते हैं और मुंबई में भी वॉयलेंस हो जाती है जनवरी 1993 में, जो कि 2 वीक्स तक चलती है। यूपी के जो सीएम थे उनके अगेंस्ट भी केस फाइल अप किया जाता है, क्योंकि ही वाज रजिस्टर्ड इन द सुप्रीम कोर्ट फॉर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बिकॉज ही हैज गिवन एन अंडरटेकिंग दैट ही विल बी टेकिंग केयर दैट द डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर विल बी प्रोटेक्टेड एंड ही फेल्ड टू प्रोटेक्ट द डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर। तो अयोध्या इशू जो है ये बीजेपी का एक पॉलिटिकल प्लैंक बन जाता है और कई ऐसे ही कई इश्यूज जिसके कारण अपने वोट बैंक स्ट्रॉन्ग करने का प्रयास बीजेपी गवर्नमेंट करती है और बाकी गवर्नमेंट भी, तो नए नए इश्यूज खड़े होते हैं कॉलिशन गवर्नमेंट में। सो ये सारे फीचर्स थे कॉलिशन एरा के। सो इन दिस वी हैव डन अबाउट द पीवी नरसिम्हा गवर्नमेंट एंड द टू गवर्नमेंट 13 डेज गवर्नमेंट ऑफ अटल बिहारी वाजपेयी एंड यूनाइटेड फ्रंट गवर्नमेंट अंडर द लीडरशिप ऑफ एचडी देवेगौड़ा एंड इंद्र कुमार गुजराल। सो नेक्स्ट वी विल स्टडी, वी विल डेफिनेटली डिस्कस द नेक्स्ट इलेक्शंस अंडर द लीडरशिप ऑफ इन विच बीजेपी'ज लीडर अटल बिहारी वाजपेयी बिकेम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द नेशन। सो दिस वॉज ऑल। थैंक यू। हैव अ नाइस डे।